हाय फ्रेंड्स, टेक्निकल सपोर्ट 10 पर आपका स्वागत है। आज एक स्पीकर आया है, बार्ड सिस्टम स्पीकर आया है, उसका है लो साउंड हो रहा है। ये प्रॉब्लम है, आपको ये दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये फॉन्टेक का है। फॉन्टेक का ये बार्ड सिस्टम एक बार है, देखिए ये इसका ऊपर है। देखिए ये बार सिस्टम एक स्पीकर आया है, इसका प्रॉब्लम हुआ है, लो साउंड हो रहा है। ठीक है, इसको हमको खोल के आपको दिखाता हूँ कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है। देखिए फ्रेंड, ये पिछले वाला हिस्सा है। ठीक है, ये फॉन्टेक का ये पिछला बार जो है, बार का ये पिछले वाला हिस्सा है। इसमें ऑडियो ये डीसी लगता है, वो ऊपर से यहाँ पे आता है। ये ऑक्स केबल लगता है। ये बेस आउट है, वो ऊपर में जाने के लिए बेस का आउटपुट यहाँ से जाता है। ठीक है, करंट आता है वहाँ से, वो मतलब यहाँ से जाता है। देखिए ये हमने खोल दिया। खोलने के बाद देखिए इसको हम बाहर निकालता हूँ। सब कुछ इसको खोलना पड़ेगा, तार वगैरह कुछ ये तो खोल दिया। देखिए यहाँ पे अटक गया शायद, हाँ ये देखिए आपका खोल गया। देखिए ये आपका अंदर वाला बोर्ड। ठीक है, इस बोर्ड से साउंड लो होता है। ठीक है, ये देखिए दोनों स्पीकर का है। ये दोनों है स्पीकर का है। ये आपका ये देखिए एक है, देखिए ये टोटल डिस्प्ले सब कुछ ये कनेक्ट करता है, इससे सब कुछ जुड़ा रहता है। इसमें देखिए, इसमें सबसे बड़ा वाला जो आईसी होता है, आईसी का नंबर बोल देता हूँ। देखो PTA वाला PT2313L, ये वाला जो आईसी है, इसके लिए साउंड लो होता है। इसको पहले हम सोल्डरिंग करके देखेंगे, देख के हम चेक करेंगे जो साउंड ज़्यादा हो रहा है कि नहीं होगा तो हम ये आईसी चेंज कर देंगे। ठीक है, ये आईसी मेरे पास है एक, हम दिखाता हूँ खोल के। देखिए PT2313L, ये भी है PT2313L, ये भी है। ठीक है, इसको हम चेंज करके देखेंगे, चेंज करके हम चेक करेंगे। देखिए साउंड लो होगा तो डायरेक्ट ये आईसी चेंज करेंगे तो ओके हो जाएगा। ठीक है, चलिए काम करते दिखाता हूँ। चलिए काम शुरू करता हूँ। ठीक है, ये रख देता हूँ यहाँ पे। देने के बाद देखिए ये डिसोल्डरिंग वायर, पेस्ट, थोड़ा सा पेस्ट लगा लिया। लगाने के बाद देखिए इसे पेस्ट करना पड़ेगा, नहीं तो ट्रैक खराब हो जाएगा। ठीक है, इसे पेस्ट करके इसको यहाँ से डिसोल्डरिंग करना पड़ेगा। ठीक है, और एक बात जो बोलना भूल गया, देखिए ए आईसी का देखिए यहाँ पे डॉट है, मतलब यहाँ से 1 से A1 है, इस तरफ 1 है, 1 2 3 करके ये चला है। ठीक है, चलिए इसको करना पड़ता है, ट्रैक खराब हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके हीट देना पड़ेगा।
और इसको उठाना पड़ेगा, नहीं तो नीचे इसका गाम लगा रहता है। तो इसे उठाएंगे तो आपका ट्रैक ख़राब नहीं होगा। थोड़ा थोड़ा करके हिट देना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा कर उठाना पड़ेगा। इधर से थोड़ा पकड़ लें, देखिए ये आपका देखिए ट्रैक। इसको मैं साइड में रख देता हूँ, ठीक है। और देखिए आपका ट्रैक लगभग ठीक ही है। एक ट्रैक ज़्यादा किया होगा, थोड़ा सा कपड़ा से साफ कर लेना। साफ करने के बाद देखिए हमने बोला ना जीरो जो है तो डॉट था, यहाँ पे भी देखिए डॉट है। देखिए यहाँ भी डॉट है, डॉट मतलब यहाँ से 1 से शुरू हो जाता है। फिर हम नया वाला जो आईसी है वो यहाँ से निकालेंगे, निकल कर ये हम लगा देंगे। देखिए ये डॉट और ये डॉट मिल जाएगा, नहीं मिलने के बाद ये सोल्डरिंग कर देंगे। कोई ट्रैक देखिए ट्रैक ज़्यादा चलाया होता है, ट्रैक का प्रॉब्लम होता है। जितना भी अच्छे से काम करो ये प्रॉब्लम आएगा ही आएगा। चलिए इसको हम सोल्डरिंग 2-1 में सोल्डरिंग कर दूँ तो ठीक हो जाएगा। एक ये बड़ा थोड़ा सा ज़्यादा चलिए अभी तो लगभग ठीक ही है। थोड़ा सा तो हम सोल्डरिंग कर देंगे तो सब ठीक हो जाएगा अपने आप। ये हमने कर दिया इसको, जिसका भी निकल गया लगभग ट्रैक। थोड़ा सा इधर हटा देता हूँ, ये आपका लग गया। तो दूसरी तरफ भी दोनों ट्रैक लगा देता हूँ तो नहीं हटेगा यहाँ से। देखिए हमने लगा दिया। तो लगा दिया, ये वाला अब रहा, इसको हम लगा देंगे। धीरे धीरे काम करना पड़ेगा, जल्दी में करेंगे तो खराब होगा। हेलो देखिए लगभग सब कुछ ही लगा दिया। एक ट्रैक देखिए यहाँ से हट गया, दूसरा में जाके दूसरा में चला गया। इसको हम थोड़ा सा ये तो सब कुछ लगा दिया। अब इसको हम सेट करेंगे, सेट करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए ये तो सब वायर हमने लगा दिया। लगा देने के बाद हम अब ऊपर से लगाएंगे, लगा के आपको चेक करके बताता हूँ। देखिए दोस्तों सब कनेक्शन लगा दिया और एक वायर देखिए मेरे कंप्यूटर में भी लगा दिया। ये वायर जो गया है ये कंप्यूटर में लगा दिया। लगा देने के बाद एक कान पे लगा दिया। लगा देने के बाद देखिए तो सामने लाइट जल रहा। उसके बाद ये देखिए ऊपर भी लगा दिया। लगा देने के बाद यह इस पास में इसका बटन है, बटन हम प्रेस करेंगे। स्पीकर तो रेडी हो गया।
और गाना भी जोर तरह से बज रहा है। परंतु देखिए ये गाना हम इस वीडियो में डालेंगे तो यूट्यूब कॉपीराइट दिखाएगा, इसलिए हमें ये गाना को मैंने म्यूट कर दिया। ये वाला स्पीकर तो रेडी हो गया। साउंड लो था, ये लो तो आज नहीं है, अभी जोर तरह से बज रहा है। ठीक है, ये तो जब हमारा कंप्लीट हो गया। ओके, थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।